जाके बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। इस वक्त बज रहे हैं दोपहर के 3:45। सोचा कि बच्चे स्कूल से आ गए, खाना पीना हो गया, तो थोड़ी सी जो है नींद लेके बंदा पुरसकून होके थोड़ा रिलैक्स कर ले। लेकिन ये फ्लैट्स में रहना तो यकीन करें बहुत ही मुश्किल काम है। घर से घर मिले हुए होते हैं और जब घरों में कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है तो आप सो नहीं सकते। न जाने किसके घर में ड्रिल मशीन से ड्र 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 सुराख करवाए जा रहे हैं। इतनी पापड़ जैसी दीवारें हमारी अपार्टमेंट की यकीन करें कि अगर आप उसे मुक्का भी मारें ना तो सारा जो उसका मलबा होता है ना, रेज़ा करके झड़ना शुरू हो जाता है। और कोई नए लोग आए हैं और वो समझ रहे हैं कि ये जो है पता नहीं लोहे की दीवारें हैं, ऐसे सुराख, ऐसे ड्रिल मशीन से ड्र सुराख कराए जा रहे हैं कि लगता है कि वो इस बिल्डिंग को ज़मीन बोस करवा कर ही दम लेंगे। ऐसे सुराख कर रहे हैं, ऐसे सुराख कर रही है। किसके घर में आवाज़ आ तो रही है, चले देखते हैं किसके घर में ये कारनामा अंजाम हो रहा है। ये हो रहा है ऊपर। ऐसी आवाज़ ही करेगा, ये बिल्डिंग को गिरा कर ही दम लेगा महंगा। आज तो लगता है हमारे बिल्डिंग ज़मीन बोझ होके ही रहेगा। देखा गाइस आपने, वो घर जाके बात करते हैं। तो देखा गाइस आपने, हमारे ऊपर वाले फ्लोर पे जो है कोई दीवारें चुनवा रहा है, खुदवा रहा है। अल्लाह खैर करे, पापड़ जैसी दीवारें, ये तो बिल्डिंग ही गिरा देगा। ये बंदा किस कदर तेज़ी से घुसेड़ रहा था ड्रिल मशीन दीवार के अंदर। बस फ्लैट्स की ज़िंदगी देखें गाइस। अपना घर होता है, बंदा दूर घर है, किसी को फिक्र ही नहीं है कुछ भी हो। यहाँ पर अगर आप कील भी ठोकते तो बगल वाली घर वाले जो है सो नहीं पाते। क्या करें।